मैं बाइक चला रहा था, मैंने कुछ चीज़ नोटिस की कि जैसे अगर आपकी गाड़ी के सामने अचानक से कोई बच्चा आ जाता है तो आप गाड़ी हमेशा उसके पीछे की तरफ से निकालें, क्योंकि बच्चे हमेशा आगे की तरफ भागते हैं। जैसे ही अगर कोई बुजुर्ग आ जाता है आपकी गाड़ी के सामने तो आप कोशिश करें कि गाड़ी उनके सामने की तरफ से निकालें, क्योंकि वो पीछे बचने की कोशिश करते हैं। लेकिन अगर आपकी गाड़ी के सामने अचानक से कोई लड़की आ जाती है ना, तो भाई कोशिश करो कि गाड़ी रोक लो कैसे भी करके, क्योंकि ये एकदम से आगे भागती हैं, फिर एकदम से पीछे हो जाती हैं, फिर बीच रोड पे आंखें बंद करके खड़ी हो जाती हैं और पब्लिक आपको पीटेगी।